हे गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। सो गाइस सेम ही कुछ इस टाइप से जो अपनी NS 200 है। तो अभी मनाली राइड पे गया था मैं कुछ टाइम पहले, हफ्ता हो गया। सो वहाँ पे मतलब थोड़ी सी बाइक में प्रॉब्लम आ रही थी, बट वहाँ से रिटर्न आने के बाद अभी कुछ ज़्यादा ही प्रॉब्लम आ रखी है। टाइमिंग चेन की आवाज़ आ रही है काफ़ी तेज़, किटकिट किटकिट की। सो अभी चलते हैं मैकेनिक के पास, दिखाते हैं क्या सीन है कि और उसमें कितना खर्च आने वाला है। बाकी का वीडियो आपको वहीं पे दिखाऊंगा मैकेनिक की शॉप पे। तो भाई देख रहे हो कुछ इस टाइप से साउंड आ रही है। चलते हैं मैकेनिक के पास, दिखवा के आते हैं क्या सीन है। अभी मैं आया हूँ शॉप पे, बाइक को और यहाँ पे खुल रही है बाइक। अभी देखते हैं क्या प्रॉब्लम है, बाकी आपको वीडियो में बता देंगे। तो इसे बोलते हैं क्रोकर। तो ये जो है अभी आप देख रहे हो ये है न्यू और ओल्ड वाला, मतलब ख़राब हो गया। यहाँ पे आप जो देख रहे हो गोल सी बेरिंग लगी हुई है ना, इसके बीच में एक पिन पड़ी है, तो एक साइड से मतलब पंच हो गई, वो ख़राब हो गई है। भाई तो जा रहे हैं कैम साफ्ट लेने के लिए NS 200 की। तो कैम साफ्ट भी ख़राब हो गई थी, थोड़ी सी ख़राब हुई थी, जिसकी वजह से मैकेनिक बोल रहे थे भी इसको भी बदलवा लो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, अदरवाइज़ फिर ज़्यादा टाइम तक क्रोकर चलेगा नहीं, वो ख़राब हो जाएगा। तो भाई क्रोकर तो मिल गया था वहीं पे, और कैम साफ्ट नहीं मिली थी। तो कैम साफ्ट लेने के लिए हमें बहुत ज़्यादा चक्कर काटने पड़ेगा और बहुत मतलब प्रॉब्लम भी आई, और लास्ट में जाके कैम साउंड मिला। तो भाई ये शॉप जो है खरड़ बस स्टैंड के पास है, ठीक है। और ये जो भाई है यार, ये अपने दोस्त हैं, मैकेनिक यार दोस्त हैं, ठीक है। काफ़ी टाइम से मैं इनको जानता हूँ, तो कोई भी बाइक का काम रहता है तो इनके पास ही करवाता हूँ मैं। और अभी बाइक खुलवा रहा हूँ मैं, इसका हेड वगैरह खुलने के बाद। तो पहले भी मैंने इनको दिखाई थी बाइक, तो उन्होंने बोल दिया था कि भाई टाइमिंग चेन की प्रॉब्लम है, शायद टाइमिंग चेन ढीली हो गई है। बट ऐसा नहीं था, सीन यार ये था कि क्रोकर और कैम साफ्ट जो थे वो ख़राब हो गए थे। तो क्रोकर तो वहीं मिल गया था, बट कैम साफ्ट ओरिजिनल नहीं मिल रहा था, तो फिर बहुत ज़्यादा चक्कर काटने पड़े। उसके बाद पहले मोरिंडे गए हम, यूनिक बजाज में, वहाँ पे भी नहीं मिला। उन्होंने बोला कुराली पता कर लो, तो कुराली भी गए, वहाँ पे भी नहीं मिला। फिर भाई वापस आए मोरिंडे, एक डिस्ट्रीब्यूटर था, तो उनके पास जाके मिला कैम साफ्ट ओरिजिनल वो भी। तो फिर हमें यार वो 660 रुपये का कैम साफ्ट पड़ा था डिस्काउंट करके। सो भाई इस कैम साफ्ट डालने के बाद बाइक एकदम सही हो गई थी, और जो टिक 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 की साउंड थी उसकी भी मतलब प्रॉब्लम एकदम सॉल्व हो गई थी। सो गाइस अगर आपकी बाइक में कुछ इस टाइप की प्रॉब्लम है तो उससे लापरवाही ना करें, दिखवा लें। अदरवाइज़ अगर क्रोकर जो था अगर वो टूट जाता तो ज़्यादा प्रॉब्लम आनी थी, फिर क्या नुकसान होना था क्या नहीं होना। तो भाई अभी बाइक एकदम ओके हो चुकी है, कोई साउंड नहीं है, ना कोई किटकिट किटकिट, ना कोई नॉइस है। सो थोड़ी टैपेट की साउंड आ रही है, सो वो सर्विसिंग टाइम में सेट करवाऊँगा मैं। तो अभी प्रॉब्लम बताता हूँ मैं कहाँ पे थी। गाइस ये देख रहे हो जो मेरे पास है, इसे बोलते हैं कैम साफ्ट। सो ये NS 200 की कैम साफ्ट है ओरिजिनल। तो मैं एक बार आपको बैक करके दिखाता हूँ इसमें प्रॉब्लम कहाँ पे थी। तो और भाई ये है कैम साफ्ट, तो ये एकदम ओरिजिनल थी, और यहाँ पे एक बुश लगा रहता है और टाइमिंग चेन ही सेट रहती है। सो ये चीज़ जो है ये मतलब रॉकर को पुश करती है, सो इसकी वजह से वाल्व चलते हैं, वो किक में रहते हैं। और यहाँ पे देख रहे हो आप, जो एक मतलब इधर खराब सा लग गया ना, इतना घिस गया है, बस इसकी वजह से इतनी ज़्यादा नॉइस आ रही थी, बाकी ये ओके है। तो ये नया हमें पड़ा था 700 रुपये से 750 के अंडर कर भी पड़ता है, जो कि 400 रुपये का था। एंड इसकी वजह से बाइक की ज़्यादा प्रॉब्लम आ गई है। और ये BS4 और BS6 में सेम आ रहा है, कोई इशू नहीं है। बाकी आप BS4 का भी BS6 में लगवा सकते हो, BS6 का BS4 में भी। तो गाइस आई होप कि आपको ये वाला वीडियो अच्छा लगा होगा, कुछ समझ आया होगा, इन्फॉर्मेटिव रही होगी। अगर रही है तो लाइक करो और चैनल पर नया हो सब्सक्राइब करो, ठीक है भाई। हम राइड की वीडियो और
बाइक से रिपेयरिंग वगैरह जो भी होता है, मॉडिफिकेशन, सब इस चैनल पे अपलोड होती है, उसे सब्सक्राइब कर लो।